हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनूप स्टडी जोन। आई होप आप लोग जहां भी होंगे अच्छे से होंगे और आप लोग का तैयारी अच्छे से चल रहा होगा। देखिए दोस्तों, क्या हुआ था कि कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जो कि एनटीपीसी सीबीटी 2 के पर क्या था बेस था, ठीक है। और इस वीडियो में मैंने बात किया था कि एनटीपीसी का जो भी एग्जाम लेवल 5, लेवल 2 और लेवल 3 का हो रहा है उसका कट ऑफ कितना गया। और इस वीडियो में हमने बात किया था कि टैपिंग और नॉन टैपिंग पोस्ट का कट ऑफ कितना गया और कौन सा पोस्ट जो है लेवल 5, लेवल 2 और लेवल 3 के अंतर्गत कौन सा पोस्ट जो है हमारा टैपिंग पोस्ट है और कौन सा हमारा पोस्ट नॉन टैपिंग पोस्ट है। इन्हीं सब के बारे में हमने क्या किया था, बात किया था। उसके साथ साथ इस वीडियो में हमने बात किया था कौन सा जोन है वो हाई जोन में आ रहे हैं, कौन सा जोन है हमारा जो है मीडियम जोन में आ रहा है और कौन सा जोन है ऐसे हैं जो कि हमारे इजी जोन में है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग बात किए थे। और इसके साथ साथ हमने ये भी बात किया था कि जो लेवल 2 है, जो लेवल 3 और जो लेवल 5 है, इनके अंदर जो भी वैकेंसियां ये सब है उनमें से कौन सा हमारा क्या है टैपिंग पोस्ट है, कौन सा नॉन टैपिंग पोस्ट है, इसके बारे में हमने बात किया था, ठीक है। और इसके साथ साथ हमने ये भी बात किया था कि जो लेवल 3 है, जो लेवल 2 है और जो लेवल 5 है उनका क्या है कट ऑफ कितना गया था, ये सभी बात किए थे। हम लोगों ने नॉन टैपिंग और टैपिंग दोनों कट ऑफ के बारे में बात किया था इस वीडियो में, ठीक है। और उसके साथ साथ हमने ये भी बात किया था कौन सा जोन है ऐसा है जो उसका कट ऑफ क्या है ज़्यादा गया, कौन सा ऐसा जोन है जहां पर कट ऑफ क्या गया है बहुत ही कम गया है, ठीक है। जैसे कि हमने बताया था इसी वीडियो में कि जो पटना उसका क्या गया है कट ऑफ बहुत ज़्यादा गया था। और यही सब जो बातें थी इस वीडियो के अंतर्गत मैंने किया था और ये वीडियो पर बहुत ही ज़्यादा क्या मिला है, आप लोगों की तरफ से बहुत ही ज़्यादा प्यार और बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है। और मैं पूरे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ उन बच्चों को जो मेरा सपोर्ट किए, लाइक किए। और जो बच्चे इस वीडियो के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं वो क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, उनके लिए लिंक दिया है, उस लिंक पर टच करेंगे और वहाँ से आप क्या करेंगे यूट्यूब पर जाकर वीडियो देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं आगे, अपने टॉपिक को बढ़ाते हैं और उस मुद्दे पर बात करते हैं जिस मुद्दे के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है। देखो बच्चों, क्या हुआ, ये वीडियो को जब मैंने अपलोड करके यूट्यूब पर डाला, फिर उसके बाद मैं अपने कमेंट बॉक्स में गया तब बहुत सारा मैंने डाउट एनालाइज किया। बहुत सारे बच्चों का ये डाउट था कि सर जो लेवल 2, लेवल 5 एनटीपीसी सीबीटी 2 के अंदर जो एग्ज़ाम हो रहा है मैं उसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो किस माध्यम में दूं, हिंदी के माध्यम में दूं या फिर मैं इंग्लिश के माध्यम में दूं। यही बच्चों के अंदर क्या था डाउट था। और जो बच्चे क्लियर थे, माइंड से पूरा क्लियर थे कि मैं इसी माध्यम से अपना टाइपिंग टेस्ट दूंगा, मैं हिंदी के माध्यम से टाइपिंग टेस्ट दूंगा या फिर मैं इंग्लिश के माध्यम से टाइपिंग टेस्ट दूंगा, लेकिन उनके अंदर ये कन्फ्यूजन था कि सर ये यानी एक चूज़ करने का मौका मुझे कब मिलेगा कि मैं हिंदी से टेस्ट देना चाहता हूँ तो मैं हिंदी से टेस्ट दे दूं या फिर मैं इंग्लिश का टेस्ट देना चाहता हूँ तो मैं इंग्लिश से टेस्ट दे दूं। तो ये मौका कब मिलेगा, ये निर्णय लेने का मौका कब मिलेगा कि हम किससे देना चाहते हैं, ये मुझे मौका कब मिलेगा। बच्चों के अंदर यही डाउट था। उसके बाद और सब बच्चों में ये डाउट था, बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे थे कि सर जब फॉर्म एप्लीकेशन आया था तो मैं उसमें हिंदी चूज कर लिया हूँ, तो क्या मुझे टाइपिंग टेस्ट हिंदी में ही देना पड़ेगा या फिर मैं इंग्लिश में दे सकता हूँ। तो देखो बच्चों, तुम लोग एकदम फ्रीडम हो, तुम लोग जिस लैंग्वेज में टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हो उस लैंग्वेज में आप टाइपिंग टेस्ट दे सकते हो। हिंदी में मन है तो आप हिंदी में दे सकते हो, यदि आपका इंग्लिश में मन है तो आप क्या कर दोगे, इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट दे सकते हो, बिल्कुल दे सकते हो, आप एकदम फ्रीडम है। और जब आपने एप्लीकेशन में हिंदी चूज किया था तो एक वो एग्जामिनेशन के लिए था, ठीक है। जो लैंग्वेज था वो एग्जामिनेशन के लिए था, ना कि टाइपिंग टेस्ट के लिए लैंग्वेज के लिए था, ठीक है। जो टाइपिंग टेस्ट का लैंग्वेज है वो अलग है एप्लीकेशन से, ठीक है। तो आप चूज करना चाहते हैं जो आप वो चूज कर सकते हैं, आप एकदम फ्रीडम है। उसके बाद ये कन्फ्यूजन जो आ रहा था बच्चों में कि सर निर्णय कब ले कि हम हिंदी से अगर लैंग्वेज चूज करना चाहते हैं, टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं तो हम हिंदी से दें, ये मुझे चूज करने का मौका कब मिलेगा। तो देखो बच्चों, जब आप क्या करेंगे, जब आप अपना टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तभी आपको क्या मिलेगा, आपको वो मौका मिलेगा, वो सुनहरा मौका मिलेगा कि आप किस लैंग्वेज में अपना टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं, ठीक है। यानी आपको एग्जाम के पहले ही आपको क्या दिया जाएगा, आपको सेलेक्ट करने का मौका दिया जाएगा कि आप हिंदी या फिर इंग्लिश में टेस्ट देना चाहते हैं, आप वहीं पर क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि अब निर्णय लेने का मौका कब मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो बच्चे डिसाइड ये नहीं कर पाते थे सर कि मैं हिंदी में टाइपिंग टेस्ट दूं या फिर इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट दूं, तो देखो जहां तक मेरा अनुभव है, जहां तक मैं बताना चाहता हूं कि आप जो टेस्ट देंगे वो किस में देंगे, इंग्लिश में देंगे। ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि जो इंग्लिश का वर्ड है आप उससे हमेशा क्या रहें, कनेक्टेड रहें। कैसे, तो आप जो है क्या चलाते हैं,
फ़ोन चलाते हैं। जो फ़ोन चलाते हैं आप डेली चलाते हैं, 4 या 5 घंटा फ़ोन चलाते हैं, उसमें क्या करेंगे व्हाट्सएप ऐप चलाते हैं या फिर इंस्टा चलाते हैं या फिर आप गूगल चलाते हैं या फिर कुछ ना कुछ सर्च करते रहेंगे, यूट्यूब चलाते हैं। तो जब आप सर्च करते हैं तो 100 में से 99% बच्चे क्या करते हैं, इंग्लिश कीपैड यूज़ करते हैं। तो देखिए जब आप इंग्लिश कीपैड यूज़ करते हैं तो आपका जो कनेक्शन है इंग्लिश वर्ड से वो कनेक्ट है। आप वहीं बात करें हिंदी का तो हिंदी से आपका क्या है, आपका कनेक्शन नहीं है, इसीलिए आप क्या करेंगे, इंग्लिश चूज़ करेंगे। ठीक है, जो बच्चे क्या किए हिंदी से तैयारी कर चुके हैं, जो मतलब कि जो बच्चे क्या किए हिंदी से टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर चुके हैं वो हिंदी ले लेंगे, लेकिन जो अभी तक नहीं किए तैयारी वो क्या करेंगे, इंग्लिश ही लेंगे, क्योंकि आपके पास मात्र 2 से लेकर 2.5 महीना है। तो 2 से 2.5 महीना अगर आपको तैयारी करना है तो आप इंग्लिश में बेहतर तैयारी कर सकते हैं मेरे अनुसार, मेरे अनुभव के अनुसार। ठीक है, आगे आपकी मर्जी, आप फ्रीडम है, आप जो चाहेंगे वो चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, आई होप आप लोग का जो भी डाउट था क्लियर हो गया होगा इस वीडियो में। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक है, अब थोड़ा सा इस वीडियो से हटकर थोड़ा सा हम बात कर ले तो उन कैंडिडेट के बारे में जो यूपी पुलिस के कैंडिडेट है, यानी कि जो भी बच्चे, जो भी स्टूडेंट यूपी पुलिस का क्या करना चाहते हैं, भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, उनके लिए एक सुनहरा मौका आया है। मौका वो क्या है, वो मौका ये है कि इस प्लेटफॉर्म यानी कि अनूप स्टडी जोन में एक नया बैच शुरू हुआ, उसका नाम है वर्दी बैच। उस वर्दी बैच में ज्वाइन होकर वो क्या कर सकते हैं, यूपी पुलिस में अपना सिलेक्शन पक्का से ले सकते हैं, क्योंकि इस बैच में जो है टीचर आपको 1 से 1 बिलियन टीचर हैं, आपको एक्सपीरियंस टीचर मिलेंगे, साथ में आपको डेली क्लासेस मिलेगा। यदि आपको उस लेक्चर में कोई भी आपको क्या हो कन्फ्यूजन हो सकता है तो आप क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे वो कन्फ्यूजन, आपको वो कुछ ही घंटों में, कुछ ही पलों में आपको क्या मिलेगा, उसका रिप्लाई मिल जाएगा, आपका डाउट क्लियर होगा। यदि आपको फिर भी डाउट क्लियर नहीं हो पाता तो आपको एक कॉन्टैक्ट नंबर दिया जाएगा, उस कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू आपका डाउट पूर्णतः क्या किया जाएगा, क्लियर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये इस प्लेटफॉर्म में बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। ठीक है, इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करिए और वर्दी बैच को भी ज्वाइन करिए, जल्द से जल्द ज्वाइन करके सिलेक्शन लीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वंस अगेन आप क्या करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं बहुत जल्द। जय हिंद दोस्तों।